स्वागत है आपके मेरे YouTube चैनल में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे सफारी गाड़ी है, ये स्टॉर्म वेरिकोर इंजन है इसका। इसमें प्रॉब्लम आ रही है, गाड़ी की साउंड जो है वो ख़राब हो चुकी है। मैं आपको वो अभी वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूँ। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो ये गाड़ी है, ये इसका कवर खोल दिया हमने, टाटा की सफारी है ना। का कहना है कि इसकी ना पिकअप भी बहुत डाउन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। ये देखिए, आवाज़ आ रही है ना आपको, जैसे ये आवाज़ बंद हो गई है ना। देखा कितनी आवाज़ कर रही है। तो लगता है ये किसी ने खोली भी है। इसको ना हम पहले नॉर्मली चेक करेंगे, क्योंकि ये बंद हो जा रही है ना। तो देखेंगे इसमें, तो पहले ये वैक्यूम की मदद से ऑपरेट हो रहा था ना, ये देखो है ना। अब वैक्यूम का कनेक्शन हम खोल देते हैं, ये अच्छे से अपना काम कर रहा है ना। ये देखो इसकी ये फ्लेम है वो उठ रही है ना, हो करने लगा बात। अब इसको हम डिस्कनेक्ट कर देते हैं। डिस्कनेक्ट करने के बाद हम इसे पेचकस की मदद से इसको ऑपरेट करेंगे कि देखें कि इसमें सेम प्रॉब्लम है कि नहीं है। ये जैसे हमने यहाँ पेचकस है ना, तो ये आवाज़ करने लगा, आवाज़ करने लगा है ना। ये देखो पेचकस की मदद से हमने इसको ऊपर किया है, ये देखो आवाज़ करने लगा। इसका मतलब इसका जो टर्बो है उसी में कोई दिक्कत है। इसकी मेरे को लगता है इसकी जो ये टरबाइन है ये काम नहीं कर रही है। काम कर रही है लेकिन ये अंदर से प्ले पड़ गई होगी है ना। तो वो हम खोलेंगे इसको फिर बताएंगे। ये अभी मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, ये किसी ने ऑलरेडी खोला है। ये देखो इसमें ना पाइप भी फटी है ना, ये देखो कितना स्मोक आ रहा है। ये पाइप फटने से शायद इसका टर्बो या वो लीक हो चुका है। ये देखिए टरबाइन अंदर अपना काम पूरा कर रही है। हम इसकी मदद से इसको रोकेंगे। ये हमने पकड़ लिया इसको, तो देख सकते हो अंदर से ब्लॉक कर दिया ये, ठीक है। और हम इसकी वैक्यूम वाला कनेक्शन लगाएंगे, लगा दिया और अंदर से टरबाइन पकड़ी है, ये आवाज़ नहीं कर रही है ना। अभी मैं छोड़ूंगा तो ये आवाज़ करने लगेगी, तो इसका मतलब इसकी कोर में प्रॉब्लम है। तो चलिए इसकी कोर खोलते हैं। तो इसका जो ये है ना अंदर घूम रहा है, ये इसमें प्ले भी है। ये इसकी पंखी भी अंदर से कट चुकी है, वो देख सकते हो आप। बाकी मैं आपको टर्बो इसका बाहर निकालता हूँ। गैरेट कंपनी का टर्बो है इसमें लगा। टर्बो को बाहर निकाल के फिर मैं आपको इसमें बताऊँगा जो भी प्रॉब्लम इसमें आई है, ठीक है। तो बने रहना हमारे चैनल के साथ। ये सफारी स्टॉर्म है, वेरिकोर इंजन जो है। तो उसका कोर भी हमने निकाली है। गाड़ी का ना हमने इंजन ऑयल भी निकाल लिया है। अभी लड़का एयर फिल्टर निकाल रहा है इसका। ये इसमें से इंजन ऑयल निकला है, ये भी कम निकला है। ऑयल फिल्टर भी निकाल लिया, ओरिजिनल टाटा का डला है। और टर्बो की कोर जो है वो अभी मार्केट से लड़का लेने गया है। जैसे पहुंचता है ओरिजिनल गैरेट की ही लाएंगे हम, फिर इसको फिट कर देंगे, ठीक है। इसकी जो शाफ्ट थी, ये जो बीच में घूमती है, इसका फ़ैन भी टूट चुका है कोर का, और ये प्ले भी है इसमें, ठीक है। जैसे इसमें बूस्ट लगती थी तो ये आप देख सकते हो ये टूट गया। इसके पंखी जो है ये देखो कैसे टूट गई, अंदर बज के है ना, ये देखो। तो ये लड़का लेने गया है, गैरेट कंपनी की है। इसको न्यू डल फटी थी मेन जो है,
यूएस में टर्बो में लगती है ना, वो भी न्यू मार्केट से लेके आएंगे लड़के, फिर फिट करके आपको मैं बताऊंगा। ठीक है। तो फाइनली टर्बो की कोर हमने ना ये सेकंड हैंड लाई थी, मतलब कंप्लीट ही लाया था, तो ये फिट कर रहे हैं अभी अब इसको, क्योंकि इसका प्राइस बहुत कॉस्टली है ये, है ना। हमने ये कबाड़ी से लाया है, नरवाल से, ट्रांसपोर्ट नगर से। ये लगभग हमें 12,000 के समथिंग पड़ चुका है, लेकिन कंडीशन अच्छी थी, गाड़ी के साथ लगा था, उससे कुल पाके हमने लाया है। तो सर फाइनली गाड़ी फिट हो चुकी है, हाउस पे भी इसकी चेंज हो चुकी है, और टर्बो की कोर भी इसकी डल चुकी है, फिल्टर सारे इसके डाल चुके हैं। वो ऑयल फिल्टर भी इसका न्यू लग गया है, वो आपको शायद वीडियो में वो थोड़ा सा दिखाई दे रहा है ना। तो गाड़ी स्टार्ट होने वाली है, कर दो भाई। ठीक है, अभी आवाज़ आप चेक कर सकते हो उसकी। अरे एक्सीलेटर देना, डब्बे डब्बे पहले इसको जब उतारते थे तो इसकी आवाज़ ठीक हो जाती थी, जब लगाते थे तो आवाज़ करने लगता है। ओके, तो ये थी हमारी आज की वीडियो। चलिए गाड़ी की ट्रायल लेके बताते हैं फिर आपको। ठीक है, तो फाइनली गाड़ी हमारी पिकअप भी अच्छी लेती है, चलाने से पता चल रहा है। और ऐसी और वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और साथ में जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको प्रेस जरूर कर लें। ठीक है। और इसमें ना जो टर्बो पूरा का प्राइस जो था वो था 49,000 इसका, मतलब समथिंग 50K के समथिंग था इसका प्राइस, और गारंटी 1 सेकेंड की भी नहीं थी। इसलिए हमने कबाड़ी से अच्छी कंडीशन का टर्बो इसका पूरा कंप्लीट ही ले लिया था। तो फिर उसमें जो प्रॉब्लम थी उसका बीजीटी जो बाल था वो काफ़ी जाम था, लेकिन हमने इसको क्या किया, इधर आके उसकी कोर निकाली, इसका बीजीटी बाल को साफ़ अच्छे से किया, जो साथ वाला था ये भी थोड़ा जाम था, इसको साफ़ करके स्प्रे के साथ और अच्छे से गाड़ी फिट कर दी। अभी गाड़ी जो है बिल्कुल ओके है, मस्त है। और थैंक यू।